21 तारीख नवंबर 2022 हम लोग हमारे बाइक को जो एवेंजर है, एवेंजर 220 उसका हम लोग सर्विस कराने के लिए गैरेज में आए। तो मेरा काम चालू है। सर्विस चार्जेस जो ये लोग अभी फ़िलहाल चार्ज कर रहे हैं अपना 350 प्लस जो भी पार्ट्स के लगेंगे वो, जो कंज्यूमेबल पार्ट रहेगा वो, और प्लस फ्रंट का आप देख सकते हैं इस बार भी अपना ऑयल सील गया हुआ है बुश का, तो वो सब अभी करेगा, सर्विस भी करेगा। वॉश करने को मैंने मना किया क्योंकि कल मैं डीजल वॉश करूँगा यार। और ये जो गैरेज है अपना नाइगॉन स्टेशन से 1.5 किलोमीटर पर है। गैरेज का नाम वगैरह मैं बता दूँगा। अब बाकी इधर काम करने में बहुत अच्छे हैं, बहुत मस्त सर्विस होता है यहाँ पर। बाइक फिलहाल खोल दिया उन्होंने, ठीक है। मैं अभी आगे से आपको सीन दिखाता हूँ। आगे का ब्रेक पैड हो गया है, टायर का कवर, तो दोस्तों किसी ने खांसी किया दोस्तों चलेगा। दोस्तों ये अपना बाइक फिलहाल कुछ पार्ट इसमें खुल नहीं रहा है, वो लोग कोशिश कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी जूना है ना, 2013 का बाइक है। शायद लोग एयर फिल्टर वगैरह खोल रहे हैं। मैं थोड़ा जूम करके दिखा रहा था, थोड़ा मैं कैमरा क्लीन कर लेता हूँ। ये बाइक अभी तक मेरे ख्याल से 60,000 किलोमीटर चल चुका है। 2013 का मॉडल है, 60,000 किलोमीटर चल चुका है। इसमें अभी तक हमने इसके पहले वाले सर्विस में हमने ऑयल चेंज किया था, कार्बोरेटर भी चेंज किया था, और चेंज किया था हम लोग ने चेंज पूरा सॉकेट पॉकेट वगैरह सब पूरा चेंज किया था, और पीछे के दोनों सस्पेंशन चेंज किए थे, और हमने चेंज किया पीछे का टायर, रियर टायर जो है वो चेंज किया। फिलहाल इस सर्विस में अभी तो नॉर्मल हो रहा है, सिर्फ मेरे ख्याल से फिल्टर चेंज होगा, ऑयल चेंज होगा, और जो आगे का जो बुश का ऑयल सील गया हुआ वो चेंज होगा। फिल्टर इतना काला हो गया क्या? अच्छा, इसको पेट्रोल से साफ करें फिल्टर। इन लोग यहाँ पर चाय भी ऑफर किया, चाय इनकी तरफ से ठीक है। तो चलो बच्चों को भी चाय मिल रहा है, सर्विस बहुत आ रही है। अभी दोस्तों बुश बोल रहा है, ये मेरा बुश लीक हो गया, ऑयल सील। बहुत टाइट है, खुल गया। बैठो इधर भी दूसरा बाइक का काम चल रहा है, लेकिन फिलहाल अपने बाइक पर फोकस करिए। ये जो है अपना मेन मैकेनिक है जो फिलहाल अभी वहाँ पर बैठे हुए हैं, करना आ जाएंगे सर। ये उनका असिस्टेंट है। कितना मैसिंग काम है ना बहुत सारा, हम लोग को तो समझ में नहीं आएगा कौन सा सामान किधर रखा हुआ है, क्योंकि इनको समझ में आ जाता है। वो बुश का काम मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया है। बुश में से स्प्रिंग निकला और अभी इसका पॉइंट निकाल रहे हैं। उसके अंदर स्प्रिंग है।
ये एक लंबा रोड निकला इसके अंदर से। हाँ इसके अंदर क्या निकल रही है, वो निकला लंबा रोड निकला, ये लंबा रोड इनका है, वो निकला आगे ऐसा, ये भी निकल गया। दोस्तों अभी पेट्रोल निकाला जाएगा, थोड़ा सा वो चालू करना, चालू करेगा और एक पैर के नीचे पास में है। अभी लोग पेट्रोल निकालेंगे और इसको साफ करेंगे, बहुत गंदा हो गया। ये जो स्प्रिंग बहुत गंदा हो गया, ऐसा भी तो पेट्रोल निकाल रहे हैं। अब 2 जन बैठ गए, नहीं नहीं ऐसा नहीं, जितना काम के लिए लगता है उतना निकाल बस। मैं तो सामने हूँ। हाँ हाँ, नेक्स्ट टाइम करें। इसका क्लच का भी थोड़ा सा काम है, तो अगले टाइम कराने को बोला है, तो क्लच का भी हम लोग काम नेक्स्ट टाइम करा लेंगे। हाँ पेट्रोल से साफ हो है। वो पेट्रोल वापस आ गया, ये पेट्रोल वापस आ गया वाला नहीं, वो गंदा पेट्रोल नहीं डालेगा। तो मेरे पास पेट्रोल वेस्ट हो रहा है, वो पेट्रोल नहीं भरा ना, आज नहीं भरेंगे पेट्रोल बहुत है। अरे बाबा बढ़ाएंगे, छोटा सा राउंड हो जाएगा। यहाँ पर क्या काम हो रहा है देखो, ये बुश का जो पाइप है वो साफ हो रहा है। ये पकड़ लेंगे वापस? नहीं एक्चुअली बुश का बोला और प्लस सर्विस करने को बोला, ऑयल फिल्टर जो भी फिल्टर साफ करने कैसे गंदा निकला। पापा एफजेड कंपनी ने कार नहीं बनाया है, बोलो पापा। नहीं हाँ उसका पेट्रोल का टंकी निकाल दिया ना, मैं तो बोलती हूँ उससे पेट्रोल का टंकी निकाल सकता। दोस्तों इधर से अपना ऑयल लीक हो रहा है, तो वो भी वो करना चाहते हैं, तो निकलने दे रहा हूँ। हेड खोलने के लिए थोड़ा सा सीट खोलना पड़ेगा ताकि भी। हाँ यूट्यूब में आएगा ना। जमाल तो हीरो लगे भाई, मेरे बाइक में 3 लोग लगे हुए काम करने को। हाँ हाँ रेंजर लगा हो गया है, पूरा ओपन हो गया।
उछाला क्या है? हमारा बॉय दौड़ने के लिए रेडी हो गया है, मतलब रेडी होने वाला है कल से। हेड में ऑयल लीक हो रहा ऊपर फंस रहा है ऊपर। कैसा बना था लोग कि निकाल नहीं सकते, मुश्किल है। निकलता तो है, मतलब इंजीनियर लोग से थोड़ा थोड़ा कितना कितना गलती हो जाता है। अभी कोई कोई कार में टायर ऐसा जगह में स्टेपनी लगाएंगे, स्टेपनी निकाल नहीं पाते लोग। स्टेपनी निकालने के बाद मशक्कत करना पड़ता है। वैसे अभी हैंड निकालने के लिए मशक्कत है। काला वाला ढक्कन निकालने की जरूरत है। ऊपर ही रखना। अच्छा, इसको आगे के साइड लगाना पड़ेगा, ऐसा नीचे लेना होगा, इसको इस तरफ लेना होगा, आगे के साइड लेना होगा। हाँ, ये अपना रेडी हो गया है। देखिए अपना हेड खुलने लगा। ठीक है, पैकिंग है डायरेक्ट। अच्छा अच्छा, तो ये निकलने रहा है, हो जाएगा इधर से हो जाएगा, पैकिंग हो जाएगा।
करेगा भाई जितना करोगे उतना। ये तो टायर में लगा हुआ है, कौन सा टायर था? हमारा जो बाइक है वो रेडी हो रहा है। बुश ये जो सस्पेंशन बुश का जो ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम था वो अभी सॉल्व हो गया, हमने कुछ किया है, देखते हैं दोस्तों। अब हम लोग ये ऑयल डालने वाले हैं विडॉल का 1030, कैस्ट्रॉल का भी है लेकिन फिलहाल ये डालते हैं। 420 417 सिंथेटिक 40 इंजन ऑयल विथ फ्यूल इफिशिएंसी इनहांसर, ये ऑयल डालेंगे। बाकी क्या है, फिल्टर जाएगा कि पता नहीं। लेना उधर वही विडॉल आई चलेगा वो भी। बाप रे वीडियो में आ गया दुनिया नहीं देते। हाँ लेकिन चल तेरा फेस नहीं आया, अच्छा हो गया। कौन ये वो नहीं मालूम है। इधर आप देख सकते हैं अपना डिस्क ब्रेक का कुर्सी बना हुआ है। देखो इन्होंने मुझे फिर से चाय पिलाया है। छोटा बड़ा पीछे टायर और चेन।
लाइनर गया कि बचा? ये रहा हमारा बाइक सर्विस करके रेडी हो गया है। अभी फ़िलहाल इसका वॉशिंग नहीं कराया क्योंकि टाइम नहीं था, शाम का टाइम हो गया था काफ़ी। तो आज जो तारीख है 21 नवंबर 2022, बाइक हमारा सर्विस हो गया। जैसा बाइक में मैंने आपको प्रॉब्लम बताया था, जो प्रॉब्लम हो रहा था वो ये हो रहा था कि बुश में ऑयल शॉकअप में अपना ये जो फर्स्ट वाला जो बुश का इसका ऑयल सील गया था। फिर अपना दूसरा इसका हेड में यहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा था, हेड से ऑयल लीक हो रहा था ऑयल। और तीसरा इसमें उन्होंने जो चेंज किया ब्रेक पैड, तो अपना सॉरी लाइनर तो ठीक है, लेकिन इसमें इन्होंने बेरिंग जो ख़राब हो गया था, तो बेरिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया था, वो चेंज किया है और ऑयल डाला है। और हमारा बाइक रेडी हो गया सर्विस होके, ठीक है। और दोस्तों इसके अंदर जो फ्यूज़ था जिससे अपना ये सिग्नल लाइट जलता था, सिग्नल लाइट जो जलते हैं ना, वो सब लाइट अभी ऑन हो गया। वो एक फ्यूज़ गया था इसके अंदर से। और बाइक रेडी, बस कल इसका डीजल वॉश होगा। और टोटल जो हमारा खर्चा हुआ है बेरिंग का 180, और जो अंदर का जो फ्यूज़ था उसका 100 रुपीज़ 100 रुपया, और ऑयल का 420, और इसका जो ऑयल सील गया है इसमें जो अपना सामने का जो बुश है सस्पेंशन, इसका जो सील गया था उसका 180, और बेरिंग का सॉरी इसका मतलब 180 और आसपास, और बेरिंग का 160 या 180 रुपये बेरिंग का गया है। तो टोटल जो मेरा क्या बोलते हैं पार्ट्स में और ऑयल में जो पैसा गया है टोटल गया है 850 रुपये टोटल गया है। और बाकी सर्विस का उन्होंने लिया है 300 रुपीज़, सर्विस का 300। एक्चुअली लोग चार्ज करते हैं मोस्टली 350 या तो 350 या तो फिर लोग चार्ज करते हैं 400 रुपया, लेकिन उन्होंने मुझसे हमारा दोस्ती था और वो लोग अच्छे लोग थे, तो उन्होंने 300 रुपये में सर्विस किया है। प्लस सामने का जो काम किया ना उन लोग ने, अपना जो सस्पेंशन से जो ऑयल लीक हो रहा था उसका 200 रुपया लिया रिपेयरिंग का। और ये जो हेड है, हेड में जो अपना उन लोग ने जो भी सील डाला कुछ तो ट्यूब डाला, उसको अच्छे से पैक किया, उस पैकिंग का उन लोग ने 200 रुपया लिया हुआ। टोटल मतलब 700 रुपीज़ सर्विस चार्ज हो गया है। और अपना 800-850 रुपये गया है पार्ट्स ऑयल वगैरह ये सब चीज़ों का गया हुआ है। और प्लस मैं कल इसको डीजल वॉश कराऊंगा, तो समझ लेना 150 रुपये डीजल वॉश का, तो हो गया है 800 1600 और वो 50 मतलब 1700 रुपये में मेरा एवेंजर बाइक फुल रेडी हो गया है। तो अभी मैं इसका आपको साउंड सुनाने का कोशिश करता हूँ ऑन करके, ओके बने। अब आप एवेंजर का साउंड सुनिए, अपना एवेंजर का साउंड। अगर इससे भारी बाइक देखने का आपको, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, शेयर कर लो और लाइक कर लो। अपना बाइक एकदम फुल टू रेडी हो गया है, बस इसका वॉशिंग नहीं हुआ है, वो कल हो जाएगा। 2013 का मॉडल है, 60,000 किलोमीटर चल चुका है दोस्तों। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।